आज का टॉपिक है ये माइक्रोवेव में कोई भी खाना कैसे गर्म करना है। तो उसके लिए पहले माइक्रोवेव बोल में पानी और कोई भी चीज़ डालना है। उसके बाद 30 सेकेंड जो लिखा है उसको प्रेस करना है। 2 से 3 बार प्रेस करके आपका ज़रूरत के हिसाब से प्रेस करना पड़ेगा। प्रेस करने के बाद उसको स्टार्ट कर दीजिए। स्टार्ट करने के बाद देखिए अंदर में जो पानी है नहीं तो को जो खाना रहेगा वो घूमना स्टार्ट हो गया। खाना गर्म होना भी स्टार्ट हो गया। जो टाइमिंग है वो टाइमिंग के बाद खुद से खुद ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। बंद होने के बाद देखिए उधर पे पानी गर्म हो गया।